ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਆਏ ਹੈ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਰੱਬੀ ਬਾਣੀ ਦੇ ਅਖੰਡ ਪਾਠ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਏ ਹੈ ਪਰਸੋਂ ਭੋਗ ਪੈਣਗੇ ਅਜੇ ਸਾਰਾ ਧਾਰਮਿਕ ਕੰਮ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅਸੀਂ ਚੋਣ ਦੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕਰਾਂਗੇ ਪਹਿਲਾਂ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਵੋਟ ਆਸਰਾ ਲਿਆ ਉਸੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹਾਂ ਪਰਿਵਾਰ ਸਮੇਤ ਸਰ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹੈ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਸਾਡਾ ਸਰਵੇ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਚੰਨੀ ਚਮਕੌਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹਾਰ ਰਿਹਾ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਪਦੰਡ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਕੋਈ ਤਰੀਕਾ ਹੁੰਦਾ ਤਰੀਕੇਕਾਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਚੋਣ ਔਰ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੁਛ ਪਰੰਪਰਾਵਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕੋਈ ਸੱਭਿਅਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇੱਕ ਲਾਈਨ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਸਨੂੰ ਪਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਕੋਈ ਪੱਲੇ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਤੇ ਕੱਲ੍ਹ 'ਤੇ ਕਿਸੇ 'ਤੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਈ ਜਾਣੇ ਇਹ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਚੱਲੂਗਾ ਸਰ ਅਰੁਣ ਜੇਟਲੀ ਜੀ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਦਿੱਤਾ ਕੋਰਟ ਕੇਸ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਇਹ ਅਰੁਣ ਜੇਟਲੀ ਤੋਂ ਵੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਿਆ ਇਹ ਗਡਕਰੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਵੀ ਮਾਫ਼ੀ ਮੰਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮਜੀਠੀਏ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਨੋਟਿਸ ਦਿੱਤਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਇਆ ਐਫੀਡੈਵਿਟ ਹੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿੱਤੇ ਹੈ ਇਹ ਹਰ ਹੱਦਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰੋਂ ਬੰਦੇ ਆਉਂਦੇ ਕਾਲੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਇਹਨੇ ਕਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਾਉਣਾ ਕਰਦਾ ਸਾਡੀ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਪੈ ਗਿਆ ਦੇਖੋ ਕਿੱਡੀ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਕਿ ਕਿਆ ਮੈਨੂੰ ਰਿਸ਼ਤਾ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲਾ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਫ਼ ਕਰੀਏ ਕਿੰਨਾ ਸੁਣੀ ਜਾਈਏ ਇਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮੈਂ ਫਿਰ ਕਹਿੰਦਾ ਯਾਰ ਤੂੰ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਹੈ ਨਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਹਰਕਤਾਂ ਕਰ ਹੁਣ ਕਿਆ ਹੈ ਪੈਸੇ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਮਿਲੇ ਰੇਟਾਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਹੋਈਆਂ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਦੇ ਨਾਲ ਚੱਕ ਕੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਪਾ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਬੇਈਮਾਨ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਇਹਦਾ ਭਤੀਜਾ 130 ਕਰੋੜ 'ਚ ਫੜ ਹੋਇਆ ਸੀ ਇਹਨੇ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਫੋਟੋ ਪਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬੇਈਮਾਨ ਦੱਸਿਆ ਮੈਂ ਇਹ ਗਲਤੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ 'ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਰੱਖ ਸਕਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਆ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਿਉਂ ਜੋੜ ਰਿਹਾ ਬਿਨਾਂ ਮਤਲਬ ਦੇ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਔਰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਪੈਸਿਆਂ ਦੀ ਫੋਟੋ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਫੋਟੋ ਕਿਉਂ ਬਈ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕਿਹੜਾ ਪੈਸਾ ਆਇਆ ਮੇਰਾ ਕਿਆ ਕਸੂਰ ਹੈ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਘੜੀਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪੈਸੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਫੜੇ ਕਿਸੇ ਦੇ ਫੜੇ 10 ਜਗ੍ਹਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੇਡ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਲਿੰਕ ਕਰ ਰਿਹਾ ਜੇ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਪੈਸੇ ਫੜੇ ਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ED ਮੈਨੂੰ ਚੱਕਦੀ ਮੇਰੇ ਘਰ ਰੇਡ ਕਰਦੀ ਮੈਨੂੰ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਮੇਰੇ ਪਰ ਹੁੰਦੀ ਗੱਲ ਇਹਦੇ ਭਤੀਜੇ 'ਤੇ ਹੋਇਆ ਇਹਦੇ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਤਾਂ 11 ਮਫਲਰ ਬਣੇ ਅਤੇ ਤੇਰੇ ਭਤੀਜੇ 'ਤੇ 130 ਕਰੋੜ ਦਾ ਜਾਂ ਕਿੰਨੇ ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਿੰਨਾ ਪੈਸਾ ਮਿਲਿਆ ਉਹਦਾ ਹਿਸਾਬ ਫਿਰ ਮੈਂ ਮੰਗਾਂਗਾ ਇਹ ਕਿਆ ਮਤਲਬ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਪਾਰਟੀ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਰਮਿਸ਼ਨ ਦਿਉ ਮੈਂ ਇਹਦੇ 'ਤੇ ਮਾਨਹਾਨੀ ਦਾ ਦਾਅਵਾ ਕਰਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਜਬੂਰਨ ਕਰਨਾ ਪੈ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਮਾਨਹਾਨੀ ਦਾ ਕਰਿਆ ਇਹਨੇ ਮੇਰੀ ਧੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਵਾਸਤੇ ਵੀ ਕਹਿ ਲਿਆ ਮੈਂ ਜਦ ਨਹੀਂ ਬੋਲਿਆ ਹੁਣ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਬੇਈਮਾਨ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸਿੱਧਾ ਲਿਖਿਆ ਇਹਨੇ ਆਪਣੀ ਫੇਸਬੁੱਕ 'ਤੇ ਕਿ ਜੀ ਇਹ ਬੇਈਮਾਨ ਬੰਦਾ ਇਹ ਆਮ ਆਦਮੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਬੇਈਮਾਨ ਹੈ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਚੱਲੇਗਾ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਰਨਗੇ ਇਸ ਲਈ ਆਪਣੇ ਫਰੋਡ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਜਦ ਤੱਕ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦਾ ਕੋਡ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਿਆ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰਡਿੰਗ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਸੀ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਲਗਾਉਂਦੀ ਸੀ ਆਪਣੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਆਚਾਰਸਰੀ ਦਾ ਲਾਗੀ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਉੱਤਰ ਗਏ ਖੂਨ ਆਪਣੇ ਪੈਸਿਆਂ ਪਰ ਲੱਗਦੇ ਹੈ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇੰਨਾ ਹੀ ਪੈਸਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰਡਿੰਗ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੋਣੀ ਸੀ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਮੇਰਾ ਹੋਰਡਿੰਗ ਲੱਗਿਆ ਵਾ ਦਿਖਾਓ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਿਛਲੇ 15 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਲਗਾਇਆ ਹੋਵੇ ਇਹ ਤਾਂ ਗੱਲ ਅੱਜ ਹੋਈ ਹੈ ਜੇ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇੰਨੇ ਪੈਸੇ ਹੁੰਦੇ ਜਾਂ ਹੋਣ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਆਪਣੇ ਹੋਰਡਿੰਗਾਂ ਨਾਲ ਭਰ ਦੇਣਾ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਮਸ਼ਹੂਰੀ ਕਰਨੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਟੀਵੀਆਂ ਵਾਲੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ ਦੱਸੋ ਮੇਰੀ ਅੱਜ ਦੀ ਤਰੀਕ 'ਚ ਐਡ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਲਵਾਈ ਹੋਵੇ ਯਾਰ 15 ਦਿਨਾਂ 'ਚ ਮੈਂ 5 ਰੁਪਈਏ ਦੀ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨੂੰ ਐਡ ਨਹੀਂ ਲਵਾ ਸਕਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ
मेरे पास पैसे ही नहीं है, कितने दे लवावा, मेरे हल्के च जाओ कितने मेरा होर्डिंग लग्या हुआ, देखो मैं उहदे इलेक्शन लड़नी है, एक भी होर्डिंग मेरा लग्या होवे सारे हल्के च जिहड़ा मैं बई मैं हुण चोण लड़ रहा तुसीं मैनूं वोटां पाओ, क्योंकि मेरे पास इन्ने पैसे ही नहीं है, जे लवाउणगे तां लोक लवाउणगे। मैं ये पूछना चाहना केजरीवाल नूं भी 200 करोड़ रुपए के सारे पंजाब दे विच होर्डिंग लगे हुए तेरे कित्थे ते आया, सारिया टीवी चैनल आते तेरी अज ऐड चल रही है, सरकार चला नहीं सकती क्योंकि इलेक्शन कोड लग्या हुआ, तेरी सरकार पैसा नहीं दे सकती दिल्ली की, ये पैसा कितने से आ रहा, कितना पैसा तेरे को, कितने से आ रहे तेरे पैसे, कितने से तेरे होर्डिंग लग रहे, कितने से प्रचार चल रहा साढ़े पंजाब के जिन्हें वो दिती है टिकट दिती, वो तो खर्चा नहीं कर रहे जी, शायद उन्होंने पास इन्ना हो भी ना तेरे जिन्ना, लेकिन तुम कितने से लिया रहे हो, इस गल का कोई जवाब है, 200 करोड़ रुपए के होर्डिंग लगे हुए पंजाब के, तुसी देखो सारे टीवी चैनलों पर ऐड चल रही है इस बार केजरीवाल के क्या क्या गल्ला लिखे पा रहा या स्टोरियां पा रहा, ये कितने से आ रहा पैसा, गोवा दे विच इधर सब जगह लगे हुए है बैनर, ऐतकी बार केजरीवाल कितने से आ रहे, उत्तराखंड च लगे हुए कितने से आ रहे पैसे, मैं तो अपने घर के बूहे नहीं ला सकिया, ये कोई नवी गल ही नहीं, अज दिखाने वास्ते नहीं है, ये मेरा दफ्तर है, अजे तक होर्डिंग नहीं लगे बाहर, लेकिन ये लोग मनु ही बदनाम कर रहे यार, जिदे पर अपने इलेक्शन लड़ने वास्ते पैसे नहीं है, पंजाब का मैं इलेक्शन कितने से लड़ना है, मैनू कोई कैंडीडेट डिकलेयर करता पार्टी ने, लेकिन मैं एक बेनती करना चाहता है कि केजरीवाल जी फिर इलेक्शन लड़ो, झूठ पर इलेक्शन ना खड़ाओ, तुसीं कहता जी 21,59,000 साढ़े पास कॉलर वो आ गया, मैं दिखा दो जरा हिसाब किताब कितने, अच्छ गांधी जी का एक ट्वीट आया कि 7,000 आईया उन्हें कोई RTI राही कढ़ा लिया, फिर कि झूठ बोल के लोगों को बेवकूफ बनाओगे, तुसीं कहते हो कोई बंदा शराब छड़ के भगत सिंह बन जाएगा, दसो किस तरह बन जाएगा, कहते जी पंजाब वास्ते कुर्बानी करती एक बंदा शराब छड़ रहा, कितने छड़ती फिर उन्हें शराब, माँ की सहु खा के तो तुम शराब नहीं छड़ते, आम बंद किस तरह जियोगे, किस तरह पंजाब चलाओगे, क्या स्टेज चलाना और सरकार चलानी बराबर हो गए, मैं फिर बेनती करना चाहता कि यार मेरे घर का कुछ नहीं है, ना मेरे घर से कुछ मिले ना मेरे घर कोई गल हुई है, मैं मेरे जे हूँ किसी का मुंडा नशा कर ला जाए तो बाप को सजा दे देने, एक मिनट सर मैं एक मुंडे का एक मुंडा नशा कर लग गया तो बाप को मार देना, मेरा अपने परिवार से आप मेरा मुंडा खड़ा है, मेरा दूसरा मुंडा खड़ा है, मेरी वाइफ है, मेरे परिवार के पैसा कोई आया हो मैं सज़ा दे दो, फांसी टंग दो, मैं इलेक्शन ही नहीं लड़ता, लेकिन ये क्या गल है कि किसी को पैसा फड़िया किसी के घर से फड़िया वो फ्लैट भी नहीं जिते से फड़िया, फिर मैं कहदे वास्ते घड़ीसिया जा रहा, मेरिया फोटो कहदे वास्ते केजरीवाल पाँदा नाल, मैनू ये पर मैं पंजाबियों को बेनती करना चाहता कि मैं ये पर मान हानि का दावा करना पैना है, ये बंदा प्राउड है, हर किसी को इलेक्शन के जितने तक इलेक्शन चलता उदन तक बदनाम करता बाद गोडे टेक दिता माफ़ी मंग लेंदा, थोड़े सामने मजीठे से भजे, मैं भगवंत मान को पूछना चाहता कि अज तू उस दिन अस्तीफा देता सी जिस दिन इन्हें माफ़ी मंगी है, हूँ वो तो हो गया माफ़ी वाला एफीडेविट, हूँ सही हो गया, तुसी इहदे कन्नी ते कैंडीडेट बन के खड़ गए, सो सत्कारयोग पंजाबियों नूं बेनती करना चाहते हैं कि मेरे घर कोई पैसा आया होवे तां मैं तुहानूं देणदार हां, मैं कितने पैसा लिया होवे तां मैं देणदार हां, मैनू बिना मतलब दे किसी दे पैसों विच जिहड़ा घसीट रहे है ये बिल्कुल फेयर नहीं है, ये बिल्कुल सही नहीं है, इहनूं आदत है, इन्हां नूं आदत है दूसरे नूं बदनाम करके इलेक्शन जित के जाण दी, पिछली बारी भी नहीं लोगों ने चलिया ऐतकी भी नहीं चलना, पहला इन्हें अपना नाम पूरा चलाया केजरीवाल केजरीवाल केजरीवाल, जब पंजाब च किते पैर नहीं लगे हूँ घोड़ा बदल लिया, इस करके राज यही बाहरों आके करना चाहता, धियां भैन तक चले गया है, बदनाम करने तक चले गया है, ये बर्दाश्त नहीं हो रहा वीरू, तुसी सांभो इस गल।
सिर्फ केजरीवाल पे करेंगे क्योंकि बाकी पार्टियों ने सुखबीर बादल बीजेपी सब ने आप पर आरोप लगाए तो क्या सब पे करेंगे? लाके ट्वीट नहीं पाया इसने पाया इसने मनु सीधा मेरी फोटो दे नाल ओदे नाल मेरे नाम दे नाल पैसे पाया जेडे कि मेरे कदे नहीं मिले मेरे नाल उनका कोई संबंध अगर केजरीवाल तुहाडे तो भी माफी मांगते हैं तो माफी दोगे उन्होंने यार किन्ने हक ते मनेगा यही तो कह रहा है यार सीधे रास्ते पर आ जा क्यों झूठ बोली जा रहे हैं कब तक आप इंटरफर्मेशन केस कर देंगे सर बस मैं अपनी पार्टी तो परमिशन मंगी आज भी तरह चन्नी साहब थोड़े कुछ साथी डिमांड कर रहे ने कहंदे चरणजीत चन्नी नु मुख्यमंत्री चेहरा ऐलान कीता जब ब्रह्मेंद्रा ने हाईकमान नु ओपन चिट्ठी लिखी होर भी बहुत सारे कलीग ने तीन महीने बन के ही बहुत कुछ पा लिया यार अक्सान इना कर रहे मेरा मनु मरवाना हुण तुसी ना लोका ते चन्नी साहब जे सर्वे हो रहे ने उहनां नु किवें देखदे हो 35 तो 40 सीटां कांग्रेस दीआं और आम आदमी पार्टी दीआं जीतदे जा रहे ए देखो पहला अजे तां ऐत कीता 35 40 दे रहे आम आदमी नु पिछली बारी 100 दे रहे सी वो भी तो इन्हां दा ही सर्वे सी सी सर्वे पिछली बारी सारे पिंडां विच वोट चमकाते 100 सीटां आ रही आम आदमी नु केड़ा झाड़ आया फसल बथेरी कुछ नहीं आना इन्हां पास सर एक अमर ज्योति बुझाई जा रही है अज इंडिया गेट ते अमर ज्योति जलाई जांदी सी उस नु बंद करके अज दूसरी जगह पे शिफ्ट किया जा रहा है राहुल गांधी कह रहे हैं कि देश भक्ति के नाते देश के लोगों नाल एक करोड़ है ओ यार क्या करिए हुन इनदा जेडी नेशनल गल है नेशनल चनी साहब चार मंथ ने तुहाडे नाल मिले तुसी किदा नाल रिकमेंड कर दे तुहाडे हिसाब नाल कौन होना चाहिए मुख्यमंत्री मैं तो कहना पंजाब के लोग जिन्हों जान उन्हों बनाना कांग्रेस पार्टी उन्हों की सेवा करेगी जेड़ा नु चेहरा मूहरे रखना चाहते उन्हें रखा पर पंजाब के लोग एमएलए जिताउणगे जी एमएलए नहीं सिलेक्ट करना ना कि सीएम साडे होए ना एमएलए करन या पार्टी नाम दवे ये पार्टी का प्रेरोगेटिव है मेरा नहीं है चनी साहब हमको सोर्सेस बता रहे हैं आपकी पार्टी में कि पहले कलेक्टिव लीडरशिप की रणनीति थी लेकिन अब पार्टी में अंदर खाने ये विचार हो रहा है कि एक चेहरे को आगे किया जाए और आपके नाम पर ही विचार हो रहा है तो इस स्ट्रेटजी पे कुछ बताएंगे क्या अंदर खाने चल रहा है आप ज्यादा जानते होंगे मेरी पार्टी नहीं नहीं मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ केजरीवाल ने मैं कहना चाहता कि एक पंजाबी का गीत है भगवंत मान को खड़ के याद आ गया होना जे उन्होंने आता नहीं पर कहता लिया मैं तेरे केस बांधे मेरे निक्के शराबी है यार निजा भगवंत पाते केस